नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल लघु वेद में। तो हम आज बनाने जा रहे हैं हल्दी का दूध। ये दूध खांसी को ख़त्म करने में लाभदायक होगा। दोस्तों, एक गिलास दूध का लीजिए और उसमें आधा चम्मच हल्दी लीजिए। अब इस हल्दी को अच्छी तरह से इस दूध में मिला लीजिए। और अब इसे आराम से चाय की तरह पी लीजिए। दोस्तों, इस दूध को 3 से 4 दिन लेने पर खांसी बिल्कुल चली जाएगी। ये खांसी का रामबाण इलाज है। इससे हड्डियां भी मजबूत होती है और आंतरिक पसलियों में घाव को भी भरने में काम आता है। दोस्तों, इस हल्दी के दूध का उपयोग जरूर करके देखिए। पीने से खांसी चली जाएगी क्या? अरे मेरा बाप का गराज चला गया, पूरा प्रॉपर्टी चला गया, खुद मेरा बाप चला गया, तेरा खांसी क्या नहीं जाएगा?